लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मध्य उत्तर प्रदेश में भीषण उमस, 8 जुलाई तक बारिश के आसार नहीं। लखनऊ J9। यूपी के पूर्वांचल और बुंदेलखंड में बूंदाबांदी का दौर जारी है, लेकिन मध्य उत्तर प्रदेश के कई जिलों में मानसून बादल तक ही सीमित है। आज सुबह से आसमान पर बादलों का कब्जा हो गया और ठंडी हवाओं की जद में समूचा पूर्वांचल और बुंदेलखंड दोपहर तक आ गया। हालांकि सुबह धूप के साथ उमस का भी स्तर बढ़ा होने से लोग पसीने पसीने भी होते रहे। इससे इतर यूपी के मध्यवर्ती हिस्से में लोग पसीना बहाते नजर आए। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक 8 जुलाई तक बारिश की संभावना नहीं है। पूर्वांचल में बारिश, पूर्वांचल के अन्य सभी जिलों में भी बारिश होने की वजह से शहर ही नहीं ग्रामीण क्षेत्रों में भी सड़कों पर पानी भरने से हुए कीचड़ के कारण चलना भी मुश्किल हो गया। दिन भर रहकर बारिश होने से तापमान में भी कमी आई और हवा चलने से दोपहर बाद राहत भी लोगों ने महसूस किया। बीते 24 घंटों में अधिकतम तापमान 36 डिग्री और न्यूनतम पारा 26 डिग्री तक गिर गया। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक मानसूनी परिस्थितियां पूर्वांचल में सक्रिय हैं। जहां भी वातावरण से नमी मिल रही है, वहां बादल पानी भी गिरा रहे हैं। दूसरी ओर गाजीपुर जिले में दुल्हपुर थाना क्षेत्र के कुदनपुर गांव निवासी रामनाथ राम 60 खेत में खाद डालकर घर लौट रहे थे कि आकाशीय बिजली की चपेट में आ गए और मौके पर ही उनकी मौत हो गई। बुंदेलखंड में झमाझम बांदा में बुधवार दोपहर कुछ देर तक झमाझम बारिश हुई तो चित्रकूट, हमीरपुर व महोबा में महज बूंदाबांदी ही हुई। बुंदेलखंड और मध्य उत्तर प्रदेश के अन्य जिलों में मौसम उमस भरा रहा। हमीरपुर में 39.04, चित्रकूट में 38, कानपुर देहात में 37.2, इटावा में 36 और उन्नाव में 35, फर्रुखाबाद में 35.6, फतेहपुर, कन्नौज, बांदा व जालौन में 34 और महोबा में अधिकतम तापमान 33 डिग्री और कानपुर में 37 डिग्री सेल्सियस रहा। कानपुर, उन्नाव, लखनऊ में कम बारिश का असर बुधवार को उमस और गर्मी के रूप में देखने को मिला। CSI के मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार 8 जुलाई तक बारिश के आसार नहीं है।